हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरा यूट्यूब चैनल निजी फार्म यूट्यूब पे। ये मेरा पोल्ट्री का बेच है। आज इनका 13वां दिन हुआ है। तो आप देख सकते हैं, ये मैंने आप लोगों को बोला था नया फार्म मेरा स्टार्ट हो जाएगा तो मैं आप लोगों के लिए वीडियो बनाऊंगा। तो मेरा नया फार्म स्टार्ट हो गया है, आप देख सकते हैं। और इनका ये देखिए, मैंने ये जो नेट का जाली है, पूरा नेट का जाली दिया है लकड़ी से, और साथ में साइड में पेपरिंग किया हुआ है ताकि सर्दी ना लगे।